ये है एक और एयरगन, इसके लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये है बरेटा मॉड 92A1। ये ब्लोबैक एक्शन के साथ में आता है। इसकी जो बॉडी है ये मेटल की बनी हुई है और इसका जो वेट है प्लस जो फील है वो रियल गन की तरह ही है। इसमें आपको CO2 कैप्सूल्स डालना है। ये देखिए, ये है इसका मैगजीन और इसमें मैंने CO2 कैप्सूल डाल दिया है। यहाँ पर आपको BBs डालना है, स्टील BBs, और आप इसे फिर फायर कर पाएंगे। ये देखिए ब्लोबैक एक्शन। और जब BBs ख़त्म हो जाएगा तब जब आप लास्ट फायर करेंगे तो ये इस प्रकार से बैक पोजीशन, एम्प्टी पोजीशन में आ जाता है, जैसे कि रियल गन्स में होता है। तो ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग एयरगन है जिसे आप फिल्मों में या फिर एम प्रैक्टिस के लिए यूज़ कर सकते हैं।